Welcome to DRTSPR show. This is Dr. Tangella Shiva Prasad Reddy alias DRTSPR. Namaste, Adab, hello, and a warm welcome to Dr. Amitav Banerjee ji, who is regarded as Bhishmacharya for community medicine, preventive medicine. This is what we have been discussing, and we have been challenging the best, whether it AIIMS, ICMR, or the Director General, the drugs related in India, or CDC, FDA in America, across the globe. Come, we will discuss scientifically a disease which is 99.99% recovery on its own by WHO, World Health Organization definition. How is that? Vaccines were imposed on the people of India and the world. And you have seen Modi's image used to be there in the vaccine certificates. All of a sudden, when people challenged in Supreme Court, immediately they have withdrawn. This is what Narendra Modi, at 75, he is unable to understand what is happening. You have seen GST. Before he said GST will destroy India. And then 2018, GST very good. Now he says we are reducing GST after collecting so many lakhs of crores. We are not against any individual. Similarly, Rahul Gandhi, Congress Party, and all other political parties, it is United Progressive Alliance time. The health started to move away from government to private. So many times we have shown you. And how they have done, they have opened windows and Modi has opened doors and everything. And how Modi is associating with Bill Gates, who should have been crucified for the 72nd Joint Parliamentary Committee report on HPV vaccines. But he is invited to the Temple of Democracy Parliament. Congress doesn't protest. Communist doesn't protest. Because they all get money by these pharmacies. They are funded by these pharmacies to run the elections. I'm challenging Rahul Gandhi. Vote chori, fine. Why are you not coming towards health side? Because all those politicians, IAS, IPS administrators, and their families, the 10% core across in the world, they don't receive these vaccines. And that remdesivir, which contains snake poison, not me, the world exposed for treatment of COVID-19, only innocents were admitted into the hospital and they took the medicine. What about that core? What vaccine Modi has taken, Rahul Gandhi has taken, all the chief ministers of the states during that time, which batch it is? Come on, expose them. They have no answer. Why we are doing this show? हम ये शो क्यों कर रहे हैं कि पिछले 3-4 साल के दरमियान काफी हमारे युवा और युवा गिर के मर जा रहे हैं. उनके दिल की धड़कन रुकने से मर जा रहे हैं. They are dying of sudden heart attacks. Why? क्यों? ये पिछले 3-4 साल में क्यों हो रहा है? इसके पहले तो नहीं था. Peter McCulloch and all, they have gone to the Congress and Senate. They said because of this vaccine, more heart attacks, inflammation of cardiac muscles, even UK, everyone. Once this all started, now political tamasha across the globe to suppress this, including India. So that is why we have taken this show. I will just show you the narrative as you wanted, how people have been dying. Then I'll straight away go to our wonderful guest. And we always come with evidences because we have nothing against anyone. मध्य प्रदेश के खरगोन में गरबा खेलते पति के सामने गिरी पत्नी, मौत। सूरत में व्यापारी की दुकान में बैठे बैठे अचानक मौत। तमिलनाडु में बस चलाते समय हार्ट अटैक से ड्राइवर ने तोड़ा दम। लखनऊ में चलते चलते अचानक गिरा वकील, थम गई सांसें। हैदराबाद में बैडमिंटन खेलते हुए अचानक गिरा खिलाड़ी, गई जान। ये महामारी का रूप ले चुके हार्ट अटैक से मौत के कुछ नए मामले हैं जो कैमरे में कैद हुए हैं। स्थिति इससे भी भयावह है। एनसीआरबी की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक 2023 में भारत में अचानक होने वाली मौत के मामले 12% से अधिक बढ़ गए हैं। एक साल में 63,609 लोगों की
अचानक मौत के मामले दर्ज किए गए, जिसमें से 35,637 लोगों की मौत हार्ट अटैक की वजह से हुई है, जो पिछले साल के मुकाबले 10% ज्यादा है। बावजूद इसके मोदी सरकार इसे गंभीरता से नहीं ले रही है। मोदी सरकार, ये 2024 की, मैं 23 की बात कर रहा हूँ, 24 की क्या है, 25 की हाल क्या है, ये ऑफिशियल गवर्नमेंट के आंकड़े हैं। क्या मोदी अमित शाह इसको डिनाई करेंगे? और स्वास्थ्य मंत्रालय और राहुल गांधी, इंडियन कांग्रेस और पूरे राजनीतिक दल और मुख्यमंत्री इसको चैलेंज करेंगे? फिर ये और एक बात मध्य प्रदेश के खरगोन में गरबा खेलते पति के सामने गिरी पत्नी, मौत। सूरत में व्यापारी की दुकान में बैठे बैठे अचानक मौत। तमिलनाडु में बस चलाते समय हार्ट अटैक से ड्राइवर ने तोड़ा दम। लखनऊ में चलते चलते अचानक गिरा वकील, थम गई सांसें। हैदराबाद में बैडमिंटन खेलते हुए अचानक गिरा खिलाड़ी, गई जान। ये महामारी का रूप ले चुके हार्ट अटैक से मौत के कुछ नए मामले हैं, जो कैमरे में कैद हुए हैं। स्थिति इससे भी भयावह है। एनसीआरबी की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक 2023 में भारत में अचानक होने वाली मौत के मामले 12% से अधिक बढ़ गए हैं। एक साल में 63,609 लोगों की अचानक मौत के मामले दर्ज किए गए, जिसमें से 35,637 लोगों की मौत हार्ट अटैक की वजह से हुई है, जो पिछले साल के मुकाबले 10% ज्यादा है। बावजूद इसके मोदी सरकार इसे गंभीरता से नहीं ले रही है। और इसकी वजह क्या है? कोविड 19 वैक्सीन। कोविड 19 वैक्सीन की महामारी के रूप में आज फैल गया है दुनिया में। उसको छुपाने के लिए लैंसेट जैसे मैगजीन्स जो है, ये लॉन्ग कोविड करके कोविड के ऊपर डालना शुरू करा। हम चैलेंज करते हैं, लैंसेट आइए, आप डिस्कस करेंगे। कोविड 19 आप ही ने, WHO ने 99.99% रिकवरी ऑन इट्स ओन, क्वारंटाइन आप ला चुके हैं। फिर वैक्सीन क्यों दिया? और रेमडेसिविर जैसे पॉइजन ड्रग्स, ड्रग ट्रायल्स जो मल्टी ऑर्गन फेल्यूर, वी आर चैलेंजिंग। हाउ डिड those admitted into hospitals because of COVID die? Where is the postmortem? Lancet, Pradhan Mantri ji, Supreme Court also, you should come out of this thing. Otherwise, people will not excuse anyone, because it is the question of life, losing near and dear one. So, एक है और एक वीडियो भी बता के मैं इनकी राय लेता हूं सर की। कितनी गंभीर मामला है ये। Anything that says that vaccines might have side effects, मेटा और फेसबुक, इन्होंने क्या किया? you basically need to take down. And I was just like, well, we're not going to do that. Like, we're clearly not going to do that. I mean, that is kind of inarguably true. Who is they? Who's telling you to take down things? Yeah, it was to talk about vaccine side effects. It was people in the Biden administration. They were trying to roll out the vaccine program, and I'm generally like pretty pro rolling out vaccines. I think on balance, the vaccines are more positive than negative, but I think that while they're trying to push that program, they also tried to censor anyone who is basically arguing against it. And they pushed us super hard to take down things that were true. They basically pushed us and said anything that says that vaccines might have side effects, you basically need to take down. And I was just like, well, we're not going to do that. Like, we're clearly not going to do that. I mean, that is kind of inarguably true. Who is they? Who's telling you to take down things? It was to talk about vaccine side effects. It was people in the Biden administration. So this is a big proof. Now Lancet has to answer. How you are saying it is a long COVID? Supreme Court, you will be on trial again, because people are not going to leave. They have lost their near and dear ones. They have lost their earnings. And in that scare, they have lost their near and dear ones. Once again, this nonsense of vaccines, do you think the world will tolerate? And America also is waking up. So these are all because we are always associated with evidences. That is why
The police, ASI dies of heart attack in this Azari court. Many measures have come when we have announced that we are going to take this show. When Modi administration and all the parties challenge it, it's a challenge we are going to get one by one out of all the states. Because we are not yet to create panic. We want a solution, a proper solution. Take people into confidence. We want people to be taken into confidence. And then, what is the remedy? And again, this long COVID drama should also end scientifically because it is not science, it is not logic and truth as these videos convey. Mark Zuckerberg, Facebook, and Meta, like that, many videos have come. I'm just restricting it to our guests to speak on that. Sir, shall I show that, or else we will take that later on? The other one, the Lancet wala. First, we'll get into the discussion, and then the last phase we will go for because. Yes, sir. Please go ahead. हाँ, धन्यवाद डॉक्टर रेड्डी एंड सभी दर्शकों को नमस्कार। अभी जो है मेरे को जो लगता है अभी विवाद अमेरिका में चल रहा है। जो न्यू HHS सेक्रेटरी रॉबर्ट एफ कैनेडी जूनियर और जो नए टीम है उनकी, उन्होंने पीडियाट्रिक वैक्सीनेशन 6 महीने से बच्चों को कोविड वैक्सीन देने का प्रोग्राम को रद्द कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू द रिकमेंडेशन इन USA कोविड वैक्सीन टू बी गिवन फ्रॉम 6 months ऑनवर्ड्स, जो कि शायद ही कोई कंट्री में है। और उन्होंने इसके ऊपर बोला कोई एविडेंस नहीं है, क्योंकि जो भी अभी तक आए हैं कंसर्न्स आए हैं मायोकार्डाइटिस के, mRNA वैक्सीन के, यंग एज में चिल्ड्रन में काफ़ी चिंता है इसके ऊपर। जो पीटर मैकॉलो कार्डियोलॉजिस्ट ने सीनेट में भी अपना स्टेटमेंट दिया है अंडर ओथ, उसमें भी बताया कि बच्चों में जो सडन डेथ्स हुए हैं, एडोलेसेंस में जो सडन डेथ हुए हैं, 74% जो पोस्टमार्टम में पाए गए हैं वो mRNA वैक्सीन की वजह से हुए हैं। इतने स्ट्रॉन्ग एविडेंस है कि बच्चों को रिस्क ज़्यादा है, बेनिफिट कुछ नहीं है। और जितने भी अभी डेटा थे महामारी के दौरान भी, उसमें हमको चिल्ड्रन में कोविड का कोई इम्पैक्ट नहीं हुआ। स्वीडन ने स्कूल भी बंद नहीं किया था, जहाँ पूरे वर्ल्ड से डेटा है चिल्ड्रन का कोविड का इन्फेक्शन का कोई असर नहीं हुआ बच्चों में। और इसके कुछ फिजियोलॉजिकल कारण भी पाए गए थे कि जो एस रिसेप्टर्स होते हैं हमारे फेफड़ों में, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, उसमें ये वायरस सार्स को वायरस अटैच होता है, और बच्चों में वो एस रिसेप्टर्स बहुत कम होते हैं फिजियोलॉजिकली, तो उनमें इन्फेक्शन इतना ज़्यादा होने का संभावना ही कम है। मतलब बायोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन भी है, एक ये है। दूसरा ये है कि अगर नेचुरल इन्फेक्शन हो भी जाता है, जो कि कई बच्चों को हो गया था क्योंकि वैक्सीनेशन, उसके बाद जो इजराइल वगैरह से डेटा आए थे, क्लीवलैंड क्लिनिक से आए थे कि नेचुरल इन्फेक्शन के बाद सेकेंड इन्फेक्शन के चांसेस बहुत कम है, 13 to 26 टाइम्स उनको प्रोटेक्शन है, जबकि वैक्सीन लगाने के बाद इन्फेक्शन प्रोटेक्शन नहीं होता है। वो क्लेम करते रहते हैं कि डेथ एंड हॉस्पिटलाइजेशन से उसको प्रिवेंट करता है, पर बच्चों में तो डेथ एंड हॉस्पिटलाइजेशन तो हार्डली हुए हैं। हेल्दी बच्चों में, यंग पीपल में कोविड में ना हॉस्पिटलाइजेशन हुए हैं ना डेथ हुए हैं, बहुत रेयर एंड कोइंसिडेंटल है जितने। तो वैक्सीन का तो कोई ये है ही नहीं, इंडिकेशन ही नहीं है, साइंटिफिकली नहीं है, लॉजिकली नहीं है, रिस्क बेनिफिट भी नहीं बनता है। पर अभी कुछ एक स्टडी मैं देख रहा था, लैंसेट में पब्लिश हुआ है, और उसमें बताया है कि बच्चों में सेकेंड इन्फेक्शन होने से अभी लॉन्ग कोविड के लिए दूसरा एक नाम दिया है, पोस्ट कोविड सीक्वेली। अभी ये नाम ऐसा दिया है कि लोग भी घबरा जाएंगे, पोस्ट एक्यूट सीक्वेली, PASC, पोस्ट एक्यूट सीक्वेली ऑफ SARS-CoV-2। पोस्ट एक्यूट सीक्वेली मतलब बाद में लॉन्ग कोविड ऑफ
कोविड पोस्ट एक्यूट सिक्योरली कोविड, तो लोग सोचेंगे यार ये तो बहुत बड़ा कंडीशन है। ये देखिए ये कैसे इन लोग ये करते हैं आपको पैनिक करने के। तो बच्चे के पेरेंट्स डर जाएंगे कि यार पोस्ट पीएससी हो जाएगा बच्चे को, पीएससी पोस्ट एक्यूट सिक्योरली। अब एक्यूट मतलब उनका कहना है कि बच्चों में एक्यूट कोविड होने के बाद में सेकेंड इन्फेक्शन जब होगा तब उनका बहुत हार्ट के ऊपर इफेक्ट होगा, मायोकार्डाइटिस इफेक्ट होगा, फिर ब्रेन के ऊपर इफेक्ट होगा। ये टाइप के इन्होंने कोई लार्ज डेटा सेट से उन्होंने एनालिसिस किया है, रेट्रोस्पेक्ट डेटा सेट। अब वो डेटा सेट से अभी क्या पता है, देखिए उन लोग सब बच्चों को भी वैक्सीन दिया है। अभी ये कैसे पता चलेगा कि वो वैक्सीन से सिक्योरली हो रहा है या पोस्ट एक्यूट से जो नेचुरल इन्फेक्शन से हो रहा है। तो ये मेरे को लगता है, और ये जो स्टडी के जो ऑथर्स है, जो पेपर के एंड में उनका पूरा दिया हुआ है, कोई एस्ट्राजेनेका के लिए काम करता है, कोई मर्क के लिए काम करता है, कोई जीलियट, सब फार्मा के लिए काम करते हैं, पाथ भी है, गेट्स फाउंडेशन भी है। तो मतलब ये अपना एविडेंस जनरेट कर रहे हैं। मतलब क्या होता है, पहले साइंस क्या होता है, साइंस में पहले हम स्टडी करते हैं, एविडेंस होता, फिर हम पॉलिसी बनाते हैं। अभी ये क्या है, पॉलिसी पहले बना लिया है, अभी एविडेंस बना रहे हैं। तो ये साइंस का तो एक मॉकरी हो गया है। ये देखिए ये पेपर का, ये देखिएगा। तो पहले तो होता है कि जब भाई बच्चों में चांसेस ही कम है इन्फेक्शन के, तो वो सेकंड इन्फेक्शन कैसे होगा उनको। पहला इन्फेक्शन अगर हो भी गया है तो उससे इम्यूनिटी आ जाएगा, म्यूकोज इम्यूनिटी। तो सेकंड इन्फेक्शन अगर वो, इससे दो चीज होता है, इससे क्या होता है, एक तो आप ये रिकमेंडेशन क्या कर रहे हैं इसके बाद कि इसीलिए 6 महीने से वैक्सीन देना चाहिए बच्चों को कि उनको पहला इन्फेक्शन भी ना हो। अब इसमें क्या होता है, अपने आप को कंट्राडिक्ट कर रहा है। इन्फेक्शन तो नहीं प्रिवेंट करता है, ये तो एस्टेब्लिश हो गया, तो वैक्सीन देने के बाद भी इन्फेक्शन हो जाएगा। और वैक्सीन में भी वही एंटीजन है जो वायरस में है, तो आप उसको और चांसेस बढ़ा रहे हो। अगर कोई पोस्ट एक्यूट क्या कहते हैं सिक्वेली ऑफ कोविड होगा, वैक्सीन एंटीजन में भी वही है, वैक्सीन में भी वो स्पाइक बना रहा है, और स्पाइक के तो साइड इफेक्ट्स पता चला है, मायोकार्डाइटिस वगैरह। और आप अंधेरे में तीर चला रहे हो और उसको आप जस्टिफाई कर रहे हो कैसे, स्टडी करके, एक सेकेंडरी डेटा एनालिसिस करके। आपको अगर एस्टेब्लिश करना है, बड़ा डेटा सेट है आपके पास, इतना बड़ा डिजिटल ये है, तो आप पहले उन बच्चों को ले लो, काफी लोगों को तो उन्होंने वैक्सीन दे दिया है और कई लोगों ने शायद नहीं लिया होगा, तो उनको फॉरवर्ड फॉलो करो ना, तभी लोगों को ट्रस्ट आएगा कि वैक्सीन से बेनिफिट है कि नहीं। अभी आप घुमा फिरा के आप डेटा लेके आप, अब इसमें एक दो चीज मैंने बताया, एक चीज तो है इसमें ये स्ट्रांग रिकमेंडेशन कर रहा है कि 6 महीने से वैक्सीनेशन चालू कर दो, और दूसरा क्या है, इसका एक बहुत अच्छा कवर अप है, क्योंकि वैक्सीन से कंसर्न्स हैं। कई साइंटिस्ट लोगों ने उनको तो पहले महामारी के दौरान उनको सेंसर कर दिया था, डी प्लेटफॉर्म कर दिया था, पर उसके बाद भी कई साइंटिस्ट ने एविडेंस लाए हैं कि मायोकार्डाइटिस सडन डेथ यंग एज में बढ़ रहे हैं, तो उसको कवर अप कर देंगे। वो बोलेंगे नहीं ये वैक्सीन के लिए नहीं है, ये पोस्ट एक्यूट सिक्वेली ऑफ कोविड पीएससी से हो रहा है, ये सडन डेथ जो हो रहे हैं, हार्ट फेल हो रहे हैं, डेथ हो रहे हैं, स्ट्रोक्स हो रहे हैं, दीज आर ऑल ड्यू टू पोस्ट एक्यूट सिक्वेली ऑफ कोविड। तो ये इस स्टडी को देखना चाहिए, इंडिपेंडेंट स्टडीज होना चाहिए। इसमें कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट लास्ट में दिया है रेड्डी साहब, आप आखिरी में जाओगे इस पेपर के तो उसमें दिए होंगे कौन किसके लिए काम करता है। कोई एस्ट्राजेनेका जो कि कंपनी ने खुद विड्रॉ कर लिया, वो बेचारा कंपनी ये विड्रॉ कर रहा है। ऊपर भी देखिए, लैंसेट इज पब्लिश्ड बाय whom, पहले वो तो बताइए। लैंसेट लैंडसेट इज द हाउस होल्ड पेपर ऑफ विच वन, कोवैक्सीन जो था। People have to understand. If I am not wrong, correct me. And here लैंडसेट also, sir, बोलिए। लैंडसेट तो ये गेट्स का काफी कंट्रीब्यूशन है, जो रिचर्ड हॉटन है उसको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया है, जो एडिटर है लैंडसेट का, उसका तो सीरियस कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। इट इज टोटली, जो गेट्स फाउंडेशन जो चाहे वो पब्लिश करा सकता है उसमें, और जितने फार्मा कोवैक्सीन कंपनी है जो भारत बायोटेक कोवैक्सीन है, they are all behind this. If I am wrong, prove it. My number is 9440465339. Path, Bharat Biotech, and Bharat Biotech is again in association with Indian Council of Medical Research. See how government is trying to print it. That is why I said Modi and Gates, what they are trying to do. This is after Public Health Foundation of India, UPA, during UPA regime,
Congress UPA regime, they have allowed Public Health Foundation of India to take over our public health. And is this not a nonsense? And that is the extension now Modi has carried forward. Now here also you see Badmashi. We identified 1,18,000, 11,86,559 children and adolescents. Let them release their names. 11 lakhs. And adolescents who had at least one positive SARS-CoV-2 PCR antigen or serology test or a COVID-19 diagnosis recorded in the recovered database between March 1, 2020 and October 13, 2023. This is where we are contradicting. This is the time vaccines were released into the market. And after we protested under trial, whether it is Covaxin or Covishield, DRTSPR channels published everything on record. How can you take those vaccines which are under trial? Then they said emergency UC. They gave emergency utilization certificates so that no one can question. This is the fear which Modi government has created. And during that emergency use authorization, these vaccines under trial for a disease which is 99.99% recovery on its own, and government own data clearly saying children were not at all affected. On one Christmas day, 25th December, Modi comes out and announces vaccines. When entire Halla Gulla happened, he withdraws. And they entirely withdrawn. Now that is what we are saying. Which were the children you have selected and who are the adolescents? Release their names with Aadhaar number. They should be identified. This study should be scientific. And which area, which panchayat, which district, which state they belong to. We demand, and which hospital they have gone for treatment, and what were whether they took vaccines or not. This all should, and then whether they had any underlying diseases or not. This should form the basis of this. Otherwise, this will be a bogus thing. Your comment, sir, before I show. डेफिनेटली ये जो है, ये देखिए, आरजे इज कंसल्टेंट ऑफ एस्ट्राजेनेका, जो कि कोविशील्ड हमारे कंट्री में था, जो फर्स्ट ऑथर है। अभी एस्ट्राजेनेका का कंपनी ने खुद वैक्सीन विड्रॉ कर लिया है। और क्यों विड्रॉ कर लिया है? बिकॉज ऑफ दिस एडवर्स इफेक्ट। और अभी ये सपोर्ट क्या कर रहे हैं, इसको इनडायरेक्टली ऐसे बताना चाहते हैं कि ये तो वैक्सीन के लिए नहीं है, ये कोविड इन्फेक्शन का, वायरल इन्फेक्शन का सेकेंड इन्फेक्शन आरटीपीसीआर से डिटेक्ट किया था। वो तो अभी दूसरा है कि अभी कैसे पता चलेगा आपकी इसको सेकेंड इन्फेक्शन से है। अभी क्या कोविड के बाद जितने भी बीमारियां होंगे, बिकॉज वी आर एक्सपोज टू 101 वायरसेस, 101 पोल्यूटेंट्स, तो जो भी होगा आप उसको पोस्ट कोविड सीक्वल बताओगे। इसके लिए आपको डेटाबेस से अच्छा स्टडी करना चाहिए। जिसको कि कभी कोविड हुआ नहीं है उसको फॉलो अप करो, और जिसको कोविड हुआ है फिर तीसरा ग्रुप फॉलो करो जो कि वैक्सीनेटेड है, फिर चौथा ग्रुप फॉलो करो जो अनवैक्सीनेटेड है। उनमें फिर दूध का दूध का पानी होगा। इन लोग अभी क्या है, सेलेक्टिवली ऐसे सेलेक्ट करते हैं जिससे कि अपना जो उन्होंने पहले बना लिया है, अपना पॉलिसी बना लिया है कि बच्चों को वैक्सीन देना है 6 महीने से, और दूसरा पॉलिसी ये है कि कितने भी साइड इफेक्ट्स है वो एक्सेप्ट ही नहीं करना है कि वैक्सीन की वजह से है। उसके लिए एक ब्लैंकेट ये बना दिया है, डायग्नोसिस पोस्ट एक्यूट सीक्वली ऑफ कोविड। पहले उसको लॉन्ग कोविड कहते थे, अभी लोगों के कान पक गए लॉन्ग कोविड सुन के, तो एक दूसरा नाम दे दिया है, पोस्ट एक्यूट सीक्वली ऑफ कोविड। तो उसकी वजह से ऐसे डेथ्स, तो ये दो, एक ही पत्थर से दो चिड़िया मार रहे हैं, हिटिंग क्या किलिंग 2 birds with 1 stone अंग्रेजी में कहते हैं। कि ऐसा एक स्टडी निकाल दिया है जिससे कि आपका 6 months वैक्सीनेशन जस्टिफाई हो जाएगा, और अगर कुछ एडवर्स इवेंट्स होते हैं वैक्सीन से तो वो कवर अप हो जाएगा अंडर पोस्ट एक्यूट सीक्वली ऑफ कोविड। तो ये है इनका गेम प्लान। अब बोलिए रेफरेंसेस व्हाट इज, क्योंकि गूगल स्कॉलर, गूगल हैज प्रोस्ट्रेटेड इन फ्रंट ऑफ Trump and they gave damages also for restricting him, for censoring him. So that is Google now. Now it says, see, what is long COVID? Google Scholar. The Google Scholar prostrated in front of Trump, Putin. They have paid heavy damages. Even our suit is there with them. They have not allowed science to be told. So how? Center for Diseases and against Google Scholar. And Tavitai. See, all those people who are associated with some not something. This is what हमारे
guest has been revealing. Tell me the name, sir. हाँ, ये है ना, ये इनके जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, ये एस्ट्राजेनेका है, सिक्यूरिस है, जिलियड है, सनोफी है, ये जितने भी ऑथर्स है दे आर ऑल हेविली फंडेड बाय फार्मा इंडस्ट्री। तो अभी जितने भी ये है, ये इंडिपेंडेंट स्टडी तो हमने, और फिर नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ से फंडिंग हुआ था, मेन फंडिंग सपोर्ट मिला था। और उस टाइम नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ फॉची के कंट्रोल में था, और इनके कंट्रोल में था कॉलिंस, जो कि सब बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के थे। अभी तो रॉबर्ट एफ कैनेडी आके, जूनियर आके एनआईएच वगैरह को फिर रिसफल कर दिया है। तो पुराने जितने भी एनआईएच के टॉप ये थे ऑफिसर्स, वो ऑल वर अंडर हैवी इन्फ्लुएंस ऑफ फार्मा। और अभी इसीलिए फंडिंग वगैरह काफ़ी रिस्ट्रिक्ट किया है, तो काफ़ी उनके अगेंस्ट ये चल रहे हैं अभी तो। दे आर ट्राइंग देयर बेस्ट टू कवर अप, और ट्राइंग देयर बेस्ट कि ये कामयाब ना हो रॉबर्ट एफ कैनेडी, क्योंकि काफ़ी लोग अकाउंटेबल पाए जाएंगे। और अगर अकाउंटेबल पाए जाएंगे तो काफ़ी कोर्ट केसेस, लिटिगेशंस, कंपेंसेशंस, अकाउंटेबिलिटी, तो ये तो पूरा कोशिश करेंगे। तो ये स्टडीज वगैरह भी अभी ऐसे पब्लिश कर रहे हैं, जबकि एक कोरियन स्टडी आए थे कुछ दिन पहले लार्ज डेटा सेट में, उसमें कंसर्न बताया था कि कुछ एडवर्स इवेंट्स ज़्यादा हो रहे हैं जो वैक्सीनेटेड है। एक कोई कोरियन स्टडी आया था, वो मैं देखता हूँ अगर मिलता है तो। और जैसे ही कोरियन स्टडी आया, ये एक स्टडी निकाल दिया इन्होंने, तो अभी तो ऐसे ही चल रहा है, अभी क्या बताएं। So, साउथ कोरिया से एक स्टडी आया था। बताइए सर, अंत में आप क्या करना चाहते हैं सर? कोरियन स्टडी भेजिए, वो भी मैं बताता हूँ। तो देखता हूँ लोग मैं, सर्च। जानकार हो जाइए। लॉन्ग कोविड को आज इन्होंने टाइटल दिया है, क्योंकि वो मैं सही तरीके से बताता हूं आपको। आप प्रश्न करना शुरू कीजिए। हाँ, सुप्रीम कोर्ट भी क्लियर है, ये हमारा हक बनता है 19(1)(a) के तहत हम सही चीज दिखाए। हम कोई गलत थी, हम भी डॉक्टर्स है, इनटू दिस प्रोफेशन, इनटू जर्नलिज्म। वी वांट तो साइंस, ये लॉजिक एंड ट्रूथ टू प्रिवेल, बट नॉट अभी आया, फियर। मैं भेज रहा हूँ, मेरे को मिल गया वो स्टडी। भेजिए वो सर। स्टडी बताते हैं कि 1 साल का कैंसर रिस्क बढ़ गया है पोस्ट ये। Cardiac deaths because of COVID-19, and Peter McCullough, leading cardiologist, he has under oath, उन्होंने कहा है। ये मैंने भेजा है, ये खुलना चाहिए। हाँ, ये देखिए, अभी अभी मैंने एक लिंक भेजा आपको। हाँ, 1 year risk of cancer associated with COVID-19 vaccination, large population based cohort study in South Korea। ये 2000 रिसेंट स्टडी है। oncogenic potential of SARS-CoV has been hypothetic but real world data on COVID वगैरह, the risk for cancer assess इन्होंने किया है। कैंसर सिग्निफिकेंटली इंक्रीज 1 year पोस्ट वैक्सीनेशन। तो इनका कहना है कि कैंसर बढ़ गया आफ्टर वैक्सीनेशन। ये बता रहा हूं मैं। इट इज ऑन योर स्क्रीन सर। 1 year हाँ, risk of cancers associated with COVID-19 vaccination. Large population based cohort study in South Korea. बताइए सर। Now this is the biggest thing. Now how this they are going to Lancet हाँ। लॉन्ग कोविड को छोड़ के। अभी देखिए, वैक्सीन टाइप बताया हमको, डीएनए वैक्सीन लगाया था जो कोविशील्ड है। डीएनए वैक्सीन का इन टर्म्स ऑफ वैक्सीन टाइप, डीएनए वैक्सीन जो एसोसिएटेड विद इंक्रीज रिस्क सर आपका साउंड। लंग, ब्रेस्ट कैंसर और रिलेटेड इंक्रीज थायराइड, ब्रेस्ट कैंसर। तो हमारा जो डीएनए वैक्सीन है उसका भी कोरिलेशन इन्होंने बताया है साउथ कोरियन स्टडी में। थायराइड कैंसर से लेके, ब्रेस्ट कैंसर से लेके, स्टमक एंड प्रोस्टेट कैंसर एंड रेक्टम का कैंसर, लंग कैंसर। तो ये कोरियन स्टडी भी लार्ज डेटा सेट में है। अभी ये तो ऐसा है कि नैले पे दहला चल रहा है। ये एक स्टडी आया, फिर कल देखना, मेरे को तो लगता है जो लैंसेट ग्रुप है एक दूसरा स्टडी निकाल देगा कि पोस्ट एक्यूट सीक्वल कोविड से भी शायद कैंसर बढ़ जाता है।
तो अभी ये तो बड़ा मुश्किल है ऐसे में। तो जब तक हमारे पास इंडिपेंडेंट ऑडिट नहीं होगा, इंडिपेंडेंट रिसर्चर्स नहीं होंगे। अब इस स्टडी के मैं तो देख रहा हूँ कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में अप्रूव ये लिख दिया कंसेंट। है यहाँ, मैं बताता हूँ यहाँ पर, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट स्टेटमेंट, डिक्लेरेशंस, एथिकल अप्रूवल एंड कंसेंट टू पार्टिसिपेट. The study हाँ, protocol was approved by the institutional review board of our institute, so and so number, which waived the requirement for informed consent because data analysis were performed retrospectively using anonymized data derived from South Korean NHIS database. Consent और for ये ऑथर, publication not applicable. Competing interest. The authors declare no competing interest. हाँ, ये इंडिपेंडेंट स्टडी है, इसमें कोई फार्मा का हैंड नहीं है। नहीं. और पहले और वाला जो स्टडी था जो कि पोस्ट, ये देखिए, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन दिस स्टडी एंड दैट स्टडी. सी हियर, पूरे ये लोग फार्मा फंडेड है, वेयर साउथ कोरियन दे आर नॉट, दे आर इंडिपेंडेंट. So they are very clear what COVID vaccine was doing. See, this is what Dr. Amitabh Banerjee wanted to project to the world. Independent study or pharma sponsored study. Yeah. Yes, जापान sir. से भी एक ऐसा स्टडी है, जापान से स्टडी। So what we'll do, sir, we'll take Japan study in the next one, sir. हाँ ठीक है, ठीक है। क्योंकि अब यहाँ पर तो दूध का दूध पानी का पानी हो गया. And I want your comments now. These are the evidences which we have already shown to the public. One study, pharma induced, and all those on the pharma panel. The other study from South Korea, including DNA vaccines, our Bharat Biotech, our Covaxin, Covishield, they were side effects for the cancers. थायराइड कैंसर, Ultimately, लंग कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर। what is the देखिए, take for the people of India? एक ये है कि इंडिया पीपल का कोई डिमांड ही नहीं रहता फॉर अकाउंटेबिलिटी, फॉर द ट्रूथ, फॉर साइंटिफिक ट्रूथ। बेचारे इतने परेशान रहते हैं। अभी देखिएगा, अभी कफ सिरप का चल रहा है, एक सिंपल वैक्सीन तो बहुत बड़ी बात है। वैक्सीन तो हाई, जब वो कफ सिरप का स्टैंडर्ड नहीं इंश्योर कर सकते तो वो वैक्सीन क्या क्या करेंगे। Wonderful. बिकॉज Wonderful. जो That's it. सिंपल, अभी मेरा आज आया, मैंने भेजा आपको लिंक, इकोनॉमिक टाइम्स में मेरा कॉलम आया है ऑन दिस कफ सिरप एंड अबाउट द लैक्स फार्मा इंडस्ट्री, जो कि 40 साल पहले, जो कि कंटेमिनेटेड दवाई से डेथ्स हो गए थे, कंफर्म हो गए थे। लेंटिन कमीशन रिपोर्ट जे हॉस्पिटल में 40 साल हो गए, अभी तक वो हियरिंग चल रहा है उसका। और उसके जो आधे जो आरोपी थे, आधे लोगों का डेथ हो गया, एक भाग गया, बाकी सब 70 से 90 साल के हैं। तो अभी 40 साल से, जबकि वो एविडेंस के साथ दे वर कंफर्म दैट दे वर ये रिस्पॉन्सिबल why फॉर। not we do this show tomorrow, sir? आपका इकोनॉमिक टाइम्स का जो है, क्योंकि ये इसके साथ जुड़ जाएगा. हाँ, तो हम यही, हमारा यही है कि जब आप सिंपल सा कफ सिरप का नहीं, स्टैंडर्ड 5-6 बार हो चुका डाईइथाइल ग्लाइकोल पॉइजनिंग, और हमारे एक्सपोर्टेड वाला गाम्बिया में डेथ हुआ, उज्बेकिस्तान में हुआ, हमारा फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहते हैं, तो एक सिंपल कफ सिरप हम बना नहीं पाते हैं, तो हम वैक्सीन क्या बनाएंगे, जो कि आप कहते हो हमने लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से, और उसको बना भी लिया तो उसका सेफ्टी का क्या हमारा ये है। जब क्वालिटी कंट्रोल में तो हमारा एक बच्चे बेचारे 6 महीने बच्चे, 6 साल के बच्चे, 2 साल के बच्चे, सिंपल कफ है, तो ये या तो, तो दिस इज व्हाट ये है. हैरान हुआ, पब्लिक को हैरान होना ही पड़ेगा जब ये कफ सिरप को हम सही तरीके से नहीं मैन्युफैक्चर कर सकते. इतने जान गए हैं मध्य प्रदेश में, वहां पर क्या वैक्सीन. इसीलिए हम सबको यही बोलते कि ये टीका वैक्सीन में क्या है, रेमडेसिविर जैसे दवाएं जब देते हैं आप, उसमें क्या है, कौन मैन्युफैक्चर कर रहा है. जब ये सही ट्रीटमेंट वगैरह सही है, इनको इम्यूनिटी क्यों दिया जा रहा है, वाई इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन, सोचिए आप. एंड इवन immunity for vaccines or drugs or treatments, why should you give, why should there be an immunity if you are 100% sure that they are very safe, efficacious, and it will work, whether it is treatment or prevention. निवारण हो या चिकित्सा हो, अगर आप सही तरीके मानते हैं कि ये सुरक्षित है और ये दवाई काम करेगा, निवारण हो या चिकित्सा हो, तो अब किस तरह का भय आपको. तो इसीलिए हम लोगों को छोड़ते हैं कि आप सोचिए. साउथ कोरिया का एक रिपोर्ट हम बताया है, और लैंसेट पेपर का किस तरह लॉन्ग कोविड से लेके
और जो भी वहां पर है ऑथर्स वह सब भी फार्मा है। साउथ कोरिया का जो है वो इंडिपेंडेंट स्वतंत्र है। और जो भी डीएनए वैक्सीन जो कहते हैं हम सेफ है, मोदी जी आपके लिए ये समर्पित है। इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च आपके लिए समर्पित, पूरे राजनीतिक दल देश में आपके लिए समर्पित है। डीएनए वैक्सीन जो भी हो, कोवैक्सीन हो या कोविशील्ड हो, कोविशील्ड तो विथड्रॉ ही कर लिया, और भारत बायोटेक और पाथ बिल गेट्स और मोदी एसोसिएशन का जो लैंसेट और उसके ऊपर पेपर्स जो आ रहे हैं, जिस तरह की भाई पक्षपात हमारे स्वास्थ्य के बारे में करना चाहते हैं, उनकी पोल खुल गई साउथ कोरिया की इस स्वतंत्र रिपोर्ट से। यह कहता है कि डीएनए वैक्सीन हम जो लिए हैं भारत में, उसके बदौलत वो कैंसर के रोगग्रस्त हो गए। मेरा नंबर 9440465339। जो भी विरोध करना चाहते हैं हम आपको ये शो में लेंगे, आप जहां भी हो वहां से कनेक्ट करेंगे, लेकिन कानूनी के दौर पर, आधार के दौर पर, संविधान के दौर पर जिस तरह हम आधार के साथ शो किया है उसी तरह की शो होना चाहिए। व्यक्तिगत या कोई पार्टीज या संगठन के विरोध नहीं होनी चाहिए। We want only science, truth and logic to prevail. We will correct everyone from wherever you are, provided you come with evidence as per rule of law constitution, with no enmity against individuals nor animosity against any parties or organizations. My number is 9440465339. Do support DRTSPA channels. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you.